तो कैसे आप Hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel gammerpandey। सो गाइस आज की इस वीडियो में दोबारा से खेले रोपीरो व्हाइट टाउन। सो गाइस जैसे कि आपको याद होगा गाइस लास्ट एपिसोड में हमने आपसे कहा था कि गाइस हम आपको बताएंगे कि कैसे गाइस हम मॉन्स्टर ट्रक को अपनी छत पे चढ़ा सकते हैं। तो गाइस वही वीडियो में लेके आ चुका हूं और तुम्हारे भाई के साथ अब ये देखो भाई क्या गलत सीन हो जाता है। मतलब तुम्हारा भाई ऊपर से नीचे गिर जाता है और भाई ऐसे गिरता है जैसे भाई मतलब बिल्कुल नशे में हो भाई, इस हिसाब से गिरता है भाई, मतलब क्या ही बताऊं यार गाइस, आप देख ही सकते हो खुद ही। तो गाइस फिर गलत सीन हो जाता है, तुम्हारे भाई को दोबारा से ऊपर जाना पड़ता है। तो भाई दोबारा से ऊपर जाने के लिए ना तुम्हारा भाई रोप फेंकता है और फिर तुम्हारा भाई ऊपर जाके ऐसे उड़ा के दिखाता है। फिर उसके बाद गाइस हम आपको कैसे हम चढ़ा सकते हैं भाई अपने रोप हीरो को, सॉरी यार रोप हीरो कह रहा हूँ गाइस, मॉन्स्टर ट्रक को छत के ऊपर। तो गाइस ये बहुत ही इजी ट्रिक है और भाई बहुत ही जल्दी बता दूंगा मैं गाइस। तो चलो फटाफट से हाथों को बता देता हूँ, फिर चलते हैं टिप्सन के बाद तुरंत ही हम आपको बता देंगे गाइस कि कैसे ऐसे ऊपर चढ़ा सकते हैं। तो गाइस वीडियो को स्किप मत करना और गाइस आज की इस वीडियो में हम शूट आउट भी करने वाले हैं। सो गाइस चलो फटाफट से चलते हैं यार। सो गाइस मैं यहाँ पे मॉन्स्टर को अपना उल्टा ही चलाना शुरू कर देता हूँ क्योंकि मेरा दिमाग चल जाता है भाई क्या। तो गाइस ये देखो ये बंदा पता है भाई मैं मॉन्स्टर के सामने खड़ा होता है, तुम्हारे भाई के दिमाग में आती है क्यों ना भाई इसे नीचे से निकाल दिया जाए। लेकिन भाई देखा अभी गिर जाता ना तो तुम्हारा भाई बिल्कुल रियल की तरह ना भाई बिल्कुल नीचे से निकाल देता, मतलब ये मरता नहीं भाई, नीचे से निकाल देता है इसके बिल्कुल रियल की तरह, जैसे भाई हीरो लेट जाते हैं ना भाई ट्रेन के नीचे, वैसे ही देखो भाई ये गिर गया भाई और इसके ऊपर से आराम से इजीली निकाल के मैं ले चुका हूँ। भाई पढ़ते हैं फटाफट से टिप्सन के पास क्योंकि टिप्सन ही बताएगा भाई यहाँ से निकाल मतलब रूफ पे चढ़ाने की तरीका भाई। तो गाइस मैं आ चुका हूँ टिप्सन के पास। हेलो टिप्सन दादा क्या हाल चाल? मैं बढ़िया छोड़े, तू सुना क्या हाल चाल, कैसे आना हुआ? टिप्सन दादा ये बताओ मुझे अपने व्यूअर्स को बताना कि मॉन्स्टर ट्रक को मैं कैसे छत के ऊपर चढ़ा सकता हूँ। अरे छोटे ये तो बहुत ही सिंपल ट्रिक है, तो सिंपली जा अपने बाइक के ऑप्शन में जाइए और वहाँ से एक वो खरीद लियो जो कि पैराशूट गन होगी और वहाँ से वो खरीदने के बाद इस पर एक गोली चलाइए, फिर ये पैराशूट में लटक जाएगा, उसके बाद इसे रूफ पे ले जाइए इजीली। वाह थैंक यू टिप्सन दादा, ऐसा तो मैं कर चुका हूँ। चलो कोई बात नहीं गाइस, टिप्सन दादा ने हमारी हेल्प कर दिया, हम कह रहे कोई और ईजी ट्रिक होगी। तो गाइस ये ज़्यादा हार्ड ट्रिक नहीं है, बहुत ही ईजी ट्रिक है। सिंपली से आपको यहाँ से उतर जाना है और उसके बाद आपको एक गन बाय कर लेनी गाइस। तो मैं आपको बता देता हूँ कि गाइस ये गन भी कैसे बाय होगी। तो सिंपली आपको बाय के ऑप्शन में जाना है, जो आपको मतलब एक कार्ड जैसा दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आपको बाय के ऑप्शन में जाना है। जैसे आप बाय के ऑप्शन में जाओगे गाइस कुछ सेकंड्स का ऐड हटाने के बाद आपको जाना है भाई एक पिस्टल नाम से ऑप्शन आएगा वहाँ पे, और उसके बाद ये आपको रेड कलर की गन मिल जाएगी और आपको सिंपली से इस पर एक बार शूट कर देना है और उसके बाद आपको ये इस तरीके से दिखेगा। उसके बाद ये दिखेगा पैराशूट ऑप्शन आ रहा है भाई बैठने की जगह पे, मतलब उस पर क्लिक करके ऐसे भाई रोप से पकड़ लेना। उसके बाद आपको गाइस सिंपली से कुछ नहीं करना भाई, एक जेट प्लेन अगर आपने खरीद रखा है फाइटर मतलब जेट जोड़ने वाला होता है ये वाला जेट पैक, तो गाइस आप सिंपली से चढ़ सकते हैं। तो भाई मैंने जेट पैक को ओपन कर दिया और सिंपल से इसे रोप की द्वारा से खींच के मैं ले जाऊंगा गाइस ऊपर। और भाई बहुत ही सिंपल ट्रिक है यार ये देखो गाइस, और सिंपली मैं भाई कितनी इजीली भाई मॉन्स्टर ट्रक को छत तक लेके आ गया हूँ देखो भाई। और भाई अब आपको मैं यहाँ से कुदा के दिखाऊंगा और उसके बाद सबसे ऊंची बिल्डिंग पे भी चढ़ा के दिखाऊंगा गाइस, और उसके बाद करेंगे फिर हम गाइस शूट आउट। तो गाइस शूट आउट में आप भी विनर हो सकते हो गाइस। तो जाओ यार वीडियो को लास्ट तक देखते रहना गाइस, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और बेल नोटिफिकेशन को नहीं दबाया भाई क्या कर रहे हो यार, और भाई बेल आइकन को भी दबा देना यार जरूर, क्योंकि गाइस लेटेस्ट जो वीडियो होती है गाइस उसी की वजह से आपके पास पहुंचती है। तो गाइस सिंपली से आपको एक गन निकाल लेनी है और इस बबल को फोड़ देना भाई, क्योंकि तभी तो ये आपको मॉन्स्टर गिरेगा छत पे। तो गाइस मैं फाइनली भाई बबल को फोड़ दिया और ये देखो भाई हमारे साथ क्या सीन हो गया यार गाइस, मतलब देख रहे हो भाई, मतलब खड़ा ही हो गया भाई, मतलब गिरने का नाम ही नहीं ले रहा। जैसे ही मैं बैठता हूँ ना गाइस इसके अंदर फिर देखना भाई फिर ही गिरता है यार ये। तो भाई मतलब ये सीन बहुत ही गलत लगा यार मुझे, मतलब हद ही कर दी भाई इस मॉन्स्टर ने तो यार। तो तुम्हारा भाई सिंपल से बैठ जाता है गाइस, फिर उसके बाद देखना भाई आपको इस पे से कुदा के दिखाऊंगा जंपर पे से, और देखना भाई क्या मजा आने वाला है यार। तो गाइस मैं यहाँ पे आ चुका हूँ और यहाँ से मैं फटाफट से उड़ा देता हूँ यार देखो गाइस। तो भाई यहाँ से अब हमें इसे उड़ाना है गाइस। तो देखो गाइस हमने अबे यार शिट भाई, मतलब क्या गलत सीन हो गया यार दोस्तों, मतलब बहुत ही गलत सीन हो गया भाई, मतलब हम मॉन्स्टर उड़ाना चाह रहे थे लेकिन उड़ा नहीं। तो तुम्हारा भाई सिंपली से दोबारा से एक ट्रिक आजमाता है। तो भाई फटाफट से अब मैं दोबारा से इस पर क्लिक करता हूँ भाई और फिर मैं लेके चलता हूँ सबसे ऊपर वाली बिल्डिंग को भाई। बहुत ही मजे आने वाले हैं दोस्तों, भाई वीडियो को लास्ट तक देखते रहना यार। और भाई मैं जहाँ पे ये दो बंदे भाई पुलिस वाले ना भाई वैसे भाई पंगा लेने के लिए मेरे पास आ जाते हैं, मैं इन्हें भी निपटा देता हूँ यार। तो भाई चलो फटाफट से चलते हैं यार सबसे ऊंची बिल्डिंग पे। तो बोरा ही सबसे ऊंची बिल्डिंग भाई वहाँ पे ले जाके भाई इसे मतलब कुदाना भाई, देखना और क्या मजा आने वाला भाई। ये वाला सीन तो देख के भाई आप पक्का लाइक ठोकी दोगे, क्योंकि भाई ये सीन है ना भाई बहुत ही गजब होने वाला है। तो भाई बस वीडियो को लास्ट तक देखते रहो यार। तो भाई अब मैं फटाफट से लेके चल चुका हूँ भाई, थोड़ी सी देर लगी है गाइस। और भाई उसके बाद चढ़ने के बाद भाई आपको सिंपली से वही ट्रिक करना है और फिर इसे कुदा देना भाई। कूदने का तरीका देखना भाई मजा ही आ जाएगा भाई, ये चीज़ देख के तो भाई पक्का यार ना मजा आ जाए ना तो भाई बता देना यार, बहुत ही मजा आने वाला है भाई ये वाली ट्रिक देख के भाई आपको। तो गाइस बस मैं फटाफट से ऊपर आ चुका हूँ। अब भाई मुझे ये पैराशूट का जो ऑप्शन आया भाई इस पर क्लिक करके इस मॉन्स्टर को छोड़ देना। उसके बाद ये गाइस मॉन्स्टर जो है ना भाई मतलब ऊपर ही लटका रहेगा। उसके बाद हमें एक बार इस पर फायरिंग करनी है और फिर देखना भाई मतलब ये बिल्कुल अपने आप ही भाई नीचे
गिर जाता है, नीचे तो नहीं गिरता भाई, जैसे मैं बैठता हूँ भाई बहुत ही गलत सीन हो जाता है यार। तो भाई आप देखते रहो यार गाइस। तो भाई ये देखो मैंने ये बबल फोड़ दिया और ये मॉन्स्टर गया नीचे भाई, मतलब अब तक तो नहीं गिरा। जैसे तुम्हारा भाई बैठता है ना, पता नहीं भाई इसमें गेयर कौन डाल देता, तुम्हारा भाई तो डालता नहीं है। आप देखो भाई क्या सीन होने वाला है। मॉन्स्टर तो भाई पता नहीं कौन सी दुनिया में जाके गिरेगा, देखते रहो भाई। मतलब यार ये क्या हो रहा है भाई, ओ भाई मारो मुझे मारो भाई। ये मतलब ये देखो यहाँ पे भी नहीं रुका भाई, मतलब बिल्कुल भाई गधा ये इंसान कह रहा था भाई नीचे ही जाके रुकूंगा आज भाई, इसका मन नहीं कर रहा था भाई, कह रहा भाई बिल्कुल नीचे ही जाके रुकना। और तुम्हारे भाई को इसी बात पर जाती भाई पुलिस पर गुस्सा है, और अब तुम्हारा भाई लेके निकल लेता भाई इसे मिलिट्री में भाई। पहले उसके बाद लास्ट में टिप्सन को भी निपटाएंगे यार। तो गाइस उससे पहले हम कर लेते हैं गाइस शूट आउट। तो गाइस आज हमारे शूट आउट के विनर बने गाइस 6। तो गाइस शूट आउट के विनर्स का नाम अनाउंस करता हूं फटाफट से मैं। तो गाइस हमारे फर्स्ट विनर निकल के आते हैं संगीता कुमारी, इसका नाम है उत्तराक्ष, एंड सेकंड विनर रीनू शर्मा, एंड थर्ड विनर श्रद्धा कौशी, एंड फोर्थ विनर है खुशबू कुमारी, एंड फिफ्थ विनर है कमिनिक मिश्रा गाइस। सो गाइस मैंने अगर कोई नाम गलत ले लिया हो तो गाइस सॉरी। सो गाइस आज के हमारे शूट आउट के विनर से गाइस 5। तो गाइस अब मैं बैंड बनाने वाला हूँ भाई पुलिस वालों की, क्योंकि भाई इन्होंने बहुत ही ज्यादा दिमाग खराब करके रखा है भाई। तो फटाफट से इनका मेरे बैंड बजानी पड़ेगी, और उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा मिलिट्री बेस भाई। मिलिट्री बेस सालों से भी निपट के आते हैं, जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था कि हम भाई मिलिट्री बेस वालों से ही बदला लेंगे। तो भाई हम बदला लेने के लिए भाई जाते तो जरूर है, लेकिन भाई वहां से लौट के आते हैं नहीं आते भाई वो तो आप ही देखोगे गाइस। तो भाई टाइम से पहले निकल लेते हैं, टिप्सन को मार के। साला ये टिप्सन नहीं है जो कि भाई सबसे नालायक बंदा भाई सिटी का। तो भाई इसे निपटाने के बाद तुम्हारा भाई टाइम से पहले निकल लेता भाई मिलिट्री बेस की तरफ। और भाई अब आपको दिखाता हूँ भाई फ्लाइंग करके भाई, मतलब उड़ा के दिखाता हूँ। ये देखो भाई, ओ भाई मतलब क्या कहते हैं भाई उसे, अब मैं ज्यादा नहीं बोल रहा भाई, मतलब क्या स्टंट किया भाई तुम्हारे भाई ने। तो भाई फटाफट से चलते हैं हम मिलिट्री बेस के अंदर, और मिलिट्री बेस के अंदर जाकर तबाही मचाएंगे भाई। और तबाही मचाने के बाद जब लौट के आ ही रहे होते हैं ना, क्या बताऊं भाई मॉन्स्टर जैसी हालत हो जाती है भाई, जैसी इस वक्त मॉन्स्टर की हालत थी भाई, लेकिन हम फिर भी सीधे हो जाते हैं। तो गाइस मैं आ चुका हूं भाई मिलिट्री बेस के अंदर, और देखो भाई एक आर्मी वाले को तुम्हारा भाई ना निपटा देना तो भाई नाम बदल देना गैमर पांडे का, मेरा नहीं भाई, मतलब चैनल का मेरा नहीं यार गाइस, मेरा नाम बदल दो कहीं यार। आपको मेरा नाम तो वैसे गाइस पता ही नहीं होगा, जिसको मेरा नाम पता है ना गाइस वो कमेंट सेक्शन में जाकर मेरा रियल नेम बता दे गाइस। अगर जो मेरा रियल नेम बता पाएगा गाइस, ओ गाइस पक्का से तो भाई फर्स्ट, मतलब जैसे कहते हैं भाई फर्स्ट शूट आउट मैं बनाऊंगा गाइस, जो भी मेरा रियल नेम फुल नेम बताएगा गाइस। तो चलो फटाफट से अब चलते हैं यार, हम मिलिट्री बेस के बाहर हम जा ही रहे होते हैं, उससे पहले भाई मरते ही नहीं है यार गाइस। आपको क्या लगा था भाई जब मैंने कहा था कि गाइस मैं हम लौट के आते हैं कि नहीं आते, तो गाइस ऐसा नहीं होता, तुम्हारा भाई कैसे मर सकता है। और तुम्हारा भाई इन जंपर्स में ना मजे लेने की कोशिश करता है, और मजे ही मजे में तुम्हारा भाई रियलिटी में मर जाता है भाई। और देखना भाई कितनी ज्यादा पुलिस इकट्ठी कर लूंगा मैं अपने पास में भाई, मतलब अनलिमिटेड पुलिस, अनलिमिटेड नहीं कहते भाई, अनलिमिटेड पुलिस इकट्ठी कर लेगा भाई तू। अबे भाई यार जो भी समझे भाई तू। अब तुम्हारा भाई ना भाई पुलिस को ले जाता है भाई ये कोपचे में भाई, मतलब एक जगह पे जहाँ पे भाई मतलब कोई आ ही नहीं सकता, ऐसा लगता है भाई यहाँ पे कोई आ ही नहीं पाएगा, लेकिन भाई यहाँ पे सभी आ जाते हैं। और देखना भाई अब भाई स्टार्ट होने वाली है हम भाई हमारी मतलब जूडो कराटे वाली किक भाई। आप देखना भाई कितनी किक बजाने वाला हूँ भाई, मतलब एक एक किक में भाई एक पुलिस वाला, एक किक में एक पुलिस वाला गायब होगा गाइस। और ये पहला पुलिस वाला आ चुका है भाई हमसे मार खाने के लिए भाई, और इसका स्वागत करते हैं हम पहली किक से गाइस। ये देखो भाई मतलब एकदम पेटी बन गई भाई। और फिर अब ये देखो भाई ये भाई साहब जब हम मतलब वो मारते हैं ना भाई किक तो निकलते हैं, और उसके बाद तो भाई इनका क्या होता है। अब जो भाई ये वाले भाई साहब आए ना, इनको देखना भाई कहाँ हवा में, ये देखो भाई इन्हें तो भाई बिल्कुल हवा में ही टांग दिया तुम्हारे भाई ने। और ये पड़ी एक क्लास, और भाई इनका तो हो गया भाई काम तमाम भाई। और ये बंदा मतलब किस शौक में आता है भाई, इतनी तेज कार लेके आता है भाई, कार में से निकलता ही नहीं है यार, मतलब क्या ही बताऊँ भाई। और जब ये वाला मरता नहीं है भाई, इसके जब एक किक पड़ती है ना तो भाई इसे भी नानी याद आ जाती है। ये देखो भाई मतलब मजा ही आ गया। और ये देखो भाई इधर से लाके मार दी भाई, यही गलत सीन हो जाता है यार, इसी के बारे में बता रहा था गाइस। तो गाइस हमारी डेथ हो जाती है यार, ये पुलिस वाला भाई मतलब इतनी सी हल्के से लगने में कारण डेथ हो जाती है। तो देखना भाई अब मैं टिप्सन को यहीं से उड़ा लूंगा। तो आई होप गाइस आज की वीडियो बहुत ही पसंद आई, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, और इंटरेस्टिंग ट्रिक थी गाइस, और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक गुड बाय बाय।